हे गाइस, मेरा में नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme 9 Pro के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना डिमस कर यह वीडियो स्टार्ट करते तो आप अपने फ़ोन में देखिए सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे एंड यहाँ पे आपको देखिए कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड्स पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है फ्रीक्वेंसीज वाला, तो आप क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा एंड यहाँ से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते। एंड अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस टाइप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस टाइप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।